अगर आप धरती के आर पार सीधे एक सुरंग में कूद जाएं तो क्या होगा? देखिए, ज्यादातर लोग सोचते हैं कि आप दूसरी तरफ से टोप के गोले की तरह बाहर निकल आएंगे, लेकिन भौतिकी कुछ और ही कहती है। तो असल में क्या होगा मैं बताता हूँ, लेकिन अगर आप इस तरह गिरना नहीं चाहते तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जब आप दूसरी तरफ ऊपर की ओर पहुँचते हैं तो ग्रेविटी आपको धीरे धीरे धीमा कर देता है। आप सतह से थोड़ी पहले रुक जाते हैं, फिर वापस नीचे गिरने लगते हैं। समय के साथ हवा का प्रतिरोध आपकी ऊर्जा खत्म करता रहता है और आखिरकार आप धरती के बिल्कुल बीच में जाकर अटक जाते हैं। क्या आप कूदने